रिसालत पे लुटा देंगे दिलो जा। के सर काट के रख देंगे मुसलमान सरकार की तोहन अगर कोई करेगा सरकार की तोहन अगर कोई करेगा हम उसके शब रोज बना डालेंगे जिंदा उसके शबो रोज बना के दो है ये बात कोई नहीं है तेरी अब खैर नहीं सरकार कड़न लोकसभा मां आने तिहरी तलाक विरोधी विधेयक रद्द कर मगनी नाशिक जिलास्तरीय मुस्लिम समाज एकवटला शरीयत बचाव कृति समिति गठित कर या कमिटीच्या नेतृत्वाखाली दुपारी अडीच वाजता जुने नाशिक मधील बडीदर्गाच्या प्रांगणातून जिल्हास्तरीय मुस्लिम महिलांनी मोर्चाला सुरुवात केली मोदी सरकार सत्तेवर आल्यापासून अच्छे दिन आयंगेचे गाजर दाखवून मनमनी पद्धतीनं बुरे दिन येण्यासाठी निर्णय घेत आहेत सिर्फ मेरी आवाज सुनो असा पावित्रा भाजपा सरकारनं घेतलाय मोदी सरकार, सरकार स्वतःच्या मन की बात करते परंतु जनमन की बात त्यांनी कधी केलीच नाही मुस्लिम धर्मियांच्या पवित्र कुरान शरीफ शैरतच्या विरोधात सरकारनं तीन तलाक बिल मंजूर करण्याचा निर्णय घेऊन मुस्लिम कुटुंबातील पती पत्नीचे संसार उद्ध्वस्त करण्याचा सुडबुद्धीनं डाव आखला तीन तलाक बिलाच्या विरोधात विविध ठिकाणी मुस्लिम महिलांनी मोर्चे काढून सरकारच्या हेकेखोर भूमिकेच्या विरोधात निषेध आंदोलन पुकारले नहीं मुंह से रिसालत पे लुटा देंगे दिलोजान के सर काट के रख देंगे मुसलमान सरकार की तोहीन अगर कोई करेगा सरकार की तोहन अगर कोई करेगा हम उसके शब रोज बना डालेंगे जिंदा

त्याचाच यशस्वी परिणाम आज मार्चच्या मुस्लिम महिलांच्या ऐतिहासिक महामोर्चा सर्वांना उन्हात न्याय हक्कासाठी मुस्लिम महिलांनी आपल्या लेकर बाळांसह महामोर्चात स्वयंफूर्तीनं हजेरी लावली विविध घोषवाक्यांचे फलक हातात घेऊन लाखोंच्या संख्येनं मुस्लिम महिला शर्यत वाचविण्यासाठी रण मैदानात उतरल्या मुस्लिम धर्माच्या शर्यतच्या नियमात सरकारनं ढवळा ढवळ दोड़ करू नये मुस्लिम पती पत्नीवर जाचक नियम लादू नये आमच्या धार्मिक आणि व्यक्ती स्वातंत्र्याचा बळी घेऊ नये अशी मागणी प्रत्येक मुस्लिम महिलेच्या बोलक्या डोळ्यात दिसत होती हमारी मांग यही बिल ये बिल मंजूर नहीं है जो शरियत मंजूर अच्छा लेकिन गवर्नमेंट तो बोल रही अच्छा है ये नहीं इसके अंदर बहुत सारे नुकसान है कुछ फायदा नहीं रखा हुआ है इसके अंदर और इसके अंदर फायदा कैसा रखा हुआ है सिर्फ मर्द को जो है वो सजा दी जा रही है इसके अंदर कुछ भी मिल रही औरत को तो कुछ भी नहीं हासिल हो रहा ये उसमें बिल में कहाँ लिखा हुआ है कि औरत को ये चीज़ मिलेगी औरत को वो चीज़ मिलेगी नहीं बस मर्द को उठाकर जेल में डाल दिया जाएगा जबकि हमारी शरीयत कहती है कि औरत को अगर तलाक हुआ तो वो उसका मेहर भी संभालेगा और फिर उसके बाद में उसके बच्चों का खर्चा भी संभालेगा तो इसमें फ़ायदा रखा हुआ या इसमें आप खुद ही बताइए इसमें क्या फ़ायदा है आप बताइए अगर वो आदमी जेल में चला जाता है तो फिर उसके बच्चों का खर्चा कौन उठा रहा है उसके घर में उसकी बीवी का खर्चा कौन उठाएगा और उस औरत को माशरे में कौन कबूल करेगा जो अपने शोर को उठाकर जेल में डाले लिए हमारी सब सड़कों पे उतरे हैं। बस यही मुसलमान पर हमारी गुजारिश है कि जो भी वो लाना चाहते हैं उसे वो वापस ले ले, वापस ले ले वापस ले ले हमारा कुरान जो है वो एक हमारी गाइडलाइन जीने का तरीका है और उसमें हम किसी की मुदादत किसी को चेंजें नहीं चाहिए हम सब इसका भी बहने पूरा में जगह जगह हर सिटी में मोर्चा निकाल के यही बताना चाहते हैं कि हमें गवर्नमेंट का ये जो मिल आए है वो हमें पसंद नहीं है हमें हमारा इस्लाम पसंद है नासिक में कम से कम एक लाख औरतों का मोर्चा निकला है और वो यही बताना चाहते हैं कि हम सब इस्लाम फॉलो करते हैं और क्या तक हमारे धर्म को कोई ना हमारी ये सब गुजारिश है हमारी, हमारी तमाम तर तिहेरी तलाक संदर्भातील विधेयक केंद्र सरकारनं मागे घ्यावे या मागणीसाठी नाशिक मध्ये मुस्लिम महिलांनी मुक मोर्चा काढला बडीदर्ग्यापासून तब्बल तीन किलोमीटर पर्यंत मोर्चाचे स्वरूप होते मोर्चेकऱ्याच्या शिष्टमंडळाच्या आठ महिलांनी जिल्हाधिकारी बी राधाकृष्णन यांची भेट घेऊन मागण्यांचे निवेदन सादर केले केंद्र सरकार कडून कायद्यात होत असलेल्या हस्तक्षेपाला आंदोलक महिलांनी तीव्र विरोध दर्शवला शिवाय तिहेरी तलाक संदर्भातील विधेयक सरकारनं तत्काळ मागे घ्यावे ही प्रमुख मागणीही यावेळी मोर्चेकऱ्या महिलांनी न्यूज टुडे बोलताना केली जाए क्योंकि इस बिल में बहुत सारे नुकसान थे जैसे कि आप लोग बताया बताया जा रहा है कि बिल में तीन ये बिल ऐसा पास किया गया है कि तीन साल की सज़ा दी जाएंगी जब एक मर्द तीन साल के लिए जेल में जाएगा तो उसकी बीवी बच्चों का खर्च कौन उठाएगा साथ ही साथ बीवी बच्चों के साथ दूसरी भी फैमिली मेम्बर रहते उनका खर्च कौन उठाएंगा जबकि हमारी शरीय में जैसे कि हम अलहमदिल्ला हिंदुस्तानी हम इस बात पर प्राउड फील करते हैं लेकिन हिंदुस्तान के एक्ट फोटीन में बताया गया है कि हर मजहब वाले को अपनी मजहब की आज़ादी है जब सब मजहब वाले अपनी मजहब की आज़ादी से जी सकते तो हम चाहते हैं कि हमारी शरीयत में कोई मुदाखलत ना करे और ये मुदाखलत जो की जा रही है उसमें एक मर्द की सज़ा हलाला बता दी गई है जब एक मर्द तीन तलाक देता है तो उसकी सज़ा ये है कि वो हलाली के जरिए अपनी सज़ा पूरी करे तो तीन तलाक बिल वापस ले लिया लेंगे आखिर तक इसी पर डटे रहेंगे जब तक कि हमारी शरीयत में मुदाखलत बंद नहीं कर दी जाएंगी क्योंकि हम कानून कुरान पाक और अहदिस से ही मानेंगे तमाम कानून की हम बहुत ज्यादा रिस्पेक्ट करते हैं लेकिन ये हमारी शरीयत के खिलाफ है तो हम इसमें कभी एग्री नहीं जुने नाशिक येथील बडी दर्गा येथून या मोर्चाला सुरुवात झाली नंतर हा मोर्चा पिंजार दूध बाजार खडकली झेडपी मार्गे गोल्फ क्लब मैदान येथे धडकला या मोर्चात मोठ्या संख्येनं मुस्लिम महिलांनी सहभाग घेतला यावेळी शिष्टमंडळाशी जिल्हाधिकाऱ्यांनी चर्चा केल्यानंतर जिल्हाधिकारी कार्यालयात झालेल्या चर्चेचा सारांश या शिष्टमंडळानं गोल्फ क्लब येथील सभेत उपस्थितांसमोर मांडला